बारिश ने बरपाया कहर। जनपद बाराबंकी में लगातार 3 दिनों से हो रही बारिश के चलते सड़कें हुई जलमग्न एवं बारिश का पानी लोगों के घरों में घुसने लगा। पानी घुसने से लोगों का जीना हुआ दुश्वार तथा विद्यालय में भी पानी भर जाने के कारण जिला अधिकारी बाराबंकी के आदेश के अनुसार सभी विद्यालयों में 1 दिन का अवकाश भी रहा। भारी बारिश के चलते किसानों की फसलों को भी हुआ काफी नुकसान।